ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਨਿਊਜ਼ ਏਸ਼ੀਆ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਹਾਂ ਕੁਲਵੰਤ ਸਿੰਘ। ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਡਾਕਟਰ ਸਜਲਾ ਜੋਸ਼ੀ, ਤੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਜਿਸ ਵਿਸ਼ੇ ਤੇ ਗੱਲ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਹਾਂ ਉਹ ਵਿਸ਼ਾ ਇੱਕ ਅਜਿਹਾ ਵਿਸ਼ਾ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਲਗਭਗ ਆਯੁਰਵੇਦ ਦੇ ਸਾਰੇ ਡਾਕਟਰਸ ਵੀ ਦੇਖਣ ਵਾਲੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਯੁਰਵੇਦ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਡਾਕਟਰਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਦੇਖਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਦਾ ਸੰਬੰਧ ਪੰਚਕਰਮਾਂ ਨਾਲ ਹੈ, ਤੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਜਾਂ ਆਮ ਲੋਕ ਇਸ ਕਰਕੇ ਦੇਖਣਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਪੰਚਕਰਮਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਰੋਗ ਠੀਕ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਪੰਚਕਰਮਾਂ ਨਾਲ ਇਲਾਜ ਕਰਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਪੰਚਕਰਮਾਂ ਵਰਡ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਪਿਛਲੇ ਕੁਛ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਕਾਮਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਆਯੁਰਵੇਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਸਾਲ ਤੋਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਲੇਕਿਨ ਪਬਲਿਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਆਇਆ ਤੇ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਸੁਣਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ, ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਪੰਚਕਰਮਾਂ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਕਿੱਦਾਂ ਇਹ ਪੰਚਕਰਮਾਂ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਤੇ ਕਿੱਦਾਂ ਸਰੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀਲਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਜਿਹਾ ਵੀ ਦੇਖਣ 'ਚ ਆਇਆ ਕਿ ਪੰਚਕਰਮਾਂ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਰੋਗ ਜਿਹੜਾ ਐਸਾ ਰੋਗ ਵੀ ਠੀਕ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਰੋਗ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਕੁਛ ਚਿਰ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਰੋਗ ਫਿਰ ਵਾਪਸ ਆ ਜਾਂਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਪੰਚਕਰਮਾਂ ਬੰਦ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ। ਤੇ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਦਿਖਾ ਕੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਚਲਾ ਰਹੀ, ਇਹ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਆਪਾਂ ਨੇ ਅੱਜ ਸਮਝਣੀ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਤੇ ਡਾਕਟਰ ਸੱਜਲਾ ਤੋਂ ਜਾਣਾਂਗੇ ਕਿ ਪੰਚਕਰਮਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਬੋਡੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਤੇ ਪੰਚਕਰਮਾ ਕੀ ਹੈ। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਆਪਕਾ ਨਿਊਜ਼ ਏਸ਼ੀਆ ਪੰਜਾਬੀ ਤੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ। ਨਮਸਤੇ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ। ਪੰਚਕਰਮਾ ਯਾਨੀ ਪੰਚ ਕਰਮ, ਠੀਕ ਹੈ, ਮੈਂ ਸਹੀ ਸਮਝ ਰਹਾ ਹਾਂ? ਸਹੀ ਹੈ, ਪੰਚਕਰਮ ਮਤਲਬ ਪੰਚ ਕਰਮ। ਪੰਚ ਕਰਮ ਔਰ ਉਹ ਪੰਚ ਕਰਮ ਬੋਡੀ ਕੇ ਉੱਪਰ ਕੈਸੇ ਕਾਮ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਪੰਚ ਕਰਮ ਕੌਣ ਕੌਣ? ਜੋ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਹਮ ਪੰਚਕਰਮਾ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਸੁਣਤੇ ਹੈ, ਪੰਚਕਰਮਾ ਮਤਲਬ ਪੰਚ ਕਰਮ ਹੈ, ਬਟ ਇਹ ਸਿਰਫ ਮੁੱਖ ਜੋ ਪੰਚ ਕਰਮ ਹੈ ਉਸਕੇ ਨਾਮ ਕੇ ਆਧਾਰ ਪੇ ਇਸਕੋ ਪੰਚਕਰਮ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਦਿਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਬਾਕੀ ਇਸ ਪੰਚਕਰਮ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਪ੍ਰੋਸੈਸਿਸ ਕੀਏ ਜਾਤੇ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਕਰਮ ਕੀਏ ਜਾਤੇ ਹੈ। ਅਬ ਇਹ ਪੰਚਕਰਮ ਕਿਆ ਹੈ ਇਹ ਹਮ ਜਾਣਤੇ ਹੈ। ਪਹਿਲਾ ਆਤਾ ਹੈ ਵਮਨ, ਵਿਰੇਚਨ, ਬਸਤੀ, ਰਕਤ ਮੋਕਸ਼ਨ ਔਰ ਨਸ਼ਯ। ਅਭੀ ਹਮ ਜਾਣਤੇ ਹੈ ਏਕ ਏਕ ਕੋ। ਮਤਲਬ ਜਬ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਦਿਆ ਜਾਤਾ ਹੈ ਤੋ ਕਹਾਂ ਸੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਕੇ ਕਹਾਂ ਪਰ ਖਤਮ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਹਰੇਕ ਕੋ ਐਸਾ ਹੀ ਹੋਤਾ ਕਿ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ? ਇਹ ਕੋਈ ਇੱਕ ਕ੍ਰਮ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਦੇਖਾ ਜਾਏ ਤੋ ਕੁਛ ਬਿਮਾਰੀਓ ਮੈਂ ਹਮ ਲੋਕ ਕ੍ਰਮ ਕੇ ਹਿਸਾਬ ਸੇ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਬਟ ਕੁਛ ਜਗਾਓ ਪੇ ਬਿਮਾਰੀਓ ਮੈਂ ਜਿਸਕੀ ਜਬ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪੜੇ ਤਬ ਵੋ ਚੀਜ਼ ਕੀ ਜਾਤੀ ਹੈ। ਯਾਨੀ ਕਿ ਹਰ ਕਿਸੀ ਕੇ ਉੱਪਰ ਪੰਜ ਕਰਮ ਪੂਰੇ ਨਹੀਂ ਕੀਆ ਜਾਤੇ, ਕਿਸੀ ਕੇ ਉੱਪਰ ਦੋ ਵੀ ਕੀਆ ਜਾਤੇ, ਕਿਸੀ ਕੇ ਉੱਪਰ ਇੱਕ ਵੀ, ਕਿਸੀ ਕੇ ਉੱਪਰ ਪੰਜ ਪੂਰੇ ਵੀ ਕੀਏ। ਪੰਜ ਵੀ ਪੂਰੇ ਕੀਏ ਜੀ, ਗੁੱਡ, ਠੀਕ, ਓਕੇ। ਤੋ ਇਹ ਪੰਜ ਕਰਮ ਹੈ। ਪਹਿਲਾ ਹੈ ਵਮਨ। ਵਮਨ ਕਾ ਸਿੰਪਲ ਸ਼ਬਦੋ ਮੈਂ ਮਤਲਬ ਸਮਝੇ ਤੋ ਉਲਟੀ ਕਰਨਾ, ਓਕੇ, ਇੰਗਲਿਸ਼ ਮੈਂ ਕਹੇ ਤੋ ਈਮੇਸਿਸ, ਓਕੇ। ਤੋ ਇਹ ਜੋ ਕਰਮ ਹੋਤਾ ਹੈ ਨਾਰਮਲੀ ਆਪ ਕਹੇਂਗੇ ਇਹ ਤੋ ਹਮ ਘਰ ਪੇ ਵੀ ਕਰ ਲੇਤੇ ਹੈ, ਨਮਕ ਕਾ ਪਾਣੀ ਪੀ ਲੇਤੇ ਹੈ, ਉਂਗਲੀ ਡਾਲ ਦੇਤੇ ਹੈ, ਉਲਟੀ ਹੋ ਜਾਤੀ ਹੈ, ਬਰਾਬਰ ਹੈ। ਤੋ ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਵਮਨ ਹੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਪੰਚਕਰਮ ਮੈਂ ਜੋ ਵਰਣਿਤ ਵਮਨ ਹੈ ਉਸਕੋ ਕਰਾਨੇ ਕੀ ਵਿਧੀ ਅਲਗ ਹੈ। ਉਸਕੋ ਕਰਾਨੇ ਕੀ ਵਿਧੀ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਪਹਿਲੇ ਵਿਅਕਤੀ ਕਾ ਡਾਈਜੈਸ਼ਨ ਠੀਕ ਕੀਆ ਜਾਤਾ ਹੈ, ਚਾਰ ਪਾਂਚ ਦਿਨ, ਪਾਂਚ ਦਿਨ ਕਈ ਲੋਕੋ ਕਾ ਮੈਂ ਦਸ ਬਾਰਾਂ ਦਿਨ ਵੀ ਲੱਗ ਜਾਤੇ ਹੈ। ਡਾਈਜੈਸ਼ਨ ਠੀਕ ਹੋਣੇ ਕੇ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਉਨਕੋ ਦਵਾਈਓ ਸੇ ਸਿੱਧ ਘੀ ਪਿਲਾਇਆ ਜਾਤਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਪਿਲਾਇਆ ਜਾਏਗਾ 25 ml, ਕੱਲ 50 ml, ਕੱਲ ਪਰਸੋਂ 80 ml, ਫਿਰ 100 ml, ਐਸੇ ਕਰਕੇ ਕਰਕੇ ਉਨਕੋ ਕਮ ਸੇ ਕਮ 3 ਸੇ 7 ਦਿਨੋ ਤੱਕ ਇਹ ਦਵਾਈ ਵਾਲਾ ਘੀ ਦਿਆ ਜਾਤਾ ਹੈ। ਔਰ ਜਬ ਤੱਕ ਇਹ ਹਜਮ ਨਹੀਂ ਹੋਤਾ ਤਬ ਤੱਕ ਕੋਈ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਖਾਣੇ ਕੇ ਲੀਏ ਮਨਾ ਕੀ ਜਾਤੀ ਹੈ। ਅਭੀ ਆਪ ਕਹੇਂਗੇ ਯੇ ਦਵਾਈ ਵਾਲਾ ਘੀ ਪੀਏਂਗੇ ਤੋ ਵਜਨ ਨਹੀਂ ਬੜੇਗਾ ਕਿਆ? ਤੋ ਇਸ ਪਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਰਿਸਰਚ ਹੋਏ ਹੈ, ਯੇ ਕੋਈ ਵੀ ਵਜਨ ਨਹੀਂ ਬੜਾਤਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਦਵਾਈਓ ਸੇ ਸਿੱਧ ਘੀ ਰਹਿਤਾ ਹੈ। ਘੀ ਯਾਨੀ ਕਿ ਗਾਏ ਜਾਂ ਭੈਂਸ ਦਾ, ਗਾਏ ਜਾਂ ਭੈਂਸ ਦਾ ਜੀ, ਆਯੁਰਵੇਦਿਕ ਮੈਂ ਜਬ ਵੀ ਘੀ ਸ਼ਬਦ ਆਏਗਾ ਤੋ ਵਹਾਂ ਪੇ ਗਾਈ ਹੀ ਹੈ। ਤੋ ਇਹ ਦੇਸੀ ਗਾਏ ਕਾ ਘੀ ਇਸਮੇ ਪ੍ਰਯੋਗ ਕੀਆ ਜਾਤਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤੋ ਇਹ ਜੋ ਘੀ ਹੈ ਫਿਰ ਵਰਧਮਾਨ ਮਾਤਰਾ ਮੇ ਦਿਆ ਜਾਤਾ ਹੈ, ਵਿਅਕਤੀ ਕੀ ਜਿਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਕੀ ਡਾਈਜੈਸ਼ਨ ਕੀ ਕੈਪੇਸਿਟੀ ਹੋਤੀ ਹੈ ਉਸਕੇ ਅਨੁਸਾਰ ਇਹ ਦਿਆ ਜਾਤਾ ਹੈ। ਵਰਧਮਾਨ ਮਾਤਰਾ ਕਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਅੱਜ 30 ਦਿਆ, ਕੱਲ 50 ਜਾਂ 60, ਪਰਸੋਂ 90, ਐਸੇ ਕਰਕੇ ਇਹ ਦਿਆ ਜਾਤਾ ਹੈ। ਅਭੀ ਇਹ ਕਬ ਤੱਕ ਦਿਆ ਜਾਤਾ ਹੈ? ਜਬ ਤੱਕ ਉਸ ਵਿਅਕਤੀ ਕੇ ਸਰੀਰ ਮੇ ਸਨਿਗਧਤਾ ਨਹੀਂ ਆਤੀ ਹੈ, ਚਿਪਚਿਪਾਪਨ ਨਹੀਂ ਆਤਾ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਵਿਅਕਤੀ ਕੋ ਪਤਾ ਚਲਤਾ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੀ ਸਕਿਨ ਜੋ ਹੈ ਵੋ ਸੌਫਟ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਯਾਨੀ ਖਾਏਗਾ ਅੰਦਰ ਔਰ ਸਕਿਨ ਜੋ ਹੈ ਵੋ ਬਾਹਰ ਸੌਫਟ ਹੋ ਗਈ।
स्किन ग्लो करने लगेगी, स्किन ग्लो करने लगेगी, उसके स्टूल में जो रहेगा उसमें स्निग्धता आएगी, मतलब अगर स्टूल जो है वो हार्ड स्टूल अगर पास हो रहा है तो वो सॉफ्ट स्टूल पास होना चालू हो जाएगा, कुछ बूंदे घी की मोशन में भी आ सकती है, चेहरे पे भी ग्लो आ जाएगा, चेहरे पे भी ग्लो आ जाता है उससे, ठीक है। तो इस प्रकार से वो जो मेडिकेटेड घी है वो बॉडी में सब जगह पे चला जाता है। फिर इसके बाद हमें क्या करा जाता है, उस व्यक्ति को ऑयलिंग किया जाता है मेडिकेटेड दवाइयों से, दवाइयों वाले सिद्ध तेलों से शरीर में तेल लगाया जाता है, जिसको आयुर्वेद में अभ्यंग बोलते हैं, बाहर की भाषा में जिसको मसाज बोला जाता है, बट अभ्यंग एक रॉयल शब्द है। तो ये तेलों से अभ्यंग किया जाता है। फिर उसके बाद स्टीम दी जाती है जिसको स्वेदन कहा जाता है, मतलब बाफ की पेटी में उसको बिठाते हैं, व्याधि के अनुसार जब चाहिए हमें सूखा स्वेद देते हैं हम, कब चाहिए तब गीला स्वेद, मतलब स्टीम वाला स्वेद हम देते हैं। वो होने के बाद हमें उसको नेक्स्ट डे बुला के कुछ दवाई दी जाती है जिसके कारण उसका ऑटोमेटिकली उल्टी होना शुरू हो जाता है, आपको उल्टी करानी नहीं पड़ती है, दवाई देने के बाद में, पिलाने के बाद में कुछ समय में ही वोमिटिंग आना शुरू होता है। उसका कारण है इसमें ऐसी दवाइयां यूज किया जाता है जिसका इफेक्ट हमारे मस्तिष्क में जो इमेटिक सेंटर है वहां पे उसकी एक्शन होती है, जिसके कारण हमें वोमिटिंग का सेंसेशन आना शुरू हो जाता है। अभी आप कहेंगे इसमें गिरता क्या है, फिर वमन में, इस जो वमन में गिरता है उसमें कोई भी खाने का पदार्थ नहीं होता है, मतलब जो भी हमने लास्ट नाइट में जो खाया है, रोटी सब्जी दाल चावल, ये कुछ भी उसमें नहीं गिरता है। उसमें सिर्फ और सिर्फ जो गिरता है कफ और पित्त, कफ मतलब जो बलगम हमारे मुंह से नाक से जो आता है तो उसके थक्के उसमें गिरते हैं, और पित्त जो हरा कलर में या पीला कलर में जो रहता है तो वो पित्त जो रहता है वो इसमें गिरता है, जो नॉर्मल वोमिटिंग में नहीं गिरता। एसिड यानी जो तेजाब बना हुआ, हाँ, तो ये जो आयुर्वेद के हिसाब से जो पित्त है तो यही बॉडी में हर जगह पे फैलता है और ये बीमारियों का जन्म देता है। तो ये रही वमन की विधि। अभी विरेचन पे आते हैं। विरेचन, विरेचन मतलब रहता है रेचन, मतलब मोशन उससे होते हैं, मतलब ऐसी जो दवाई आप खाने के बाद हमें आपको मोशन होने लगे। मैं तो त्रिफला खाता हूँ और मुझे मोशन हो जाता है, तो वो एक सिंपल वाला मोशन है। पंचकर्मों में जो वर्णित मोशन है वो करने के लिए भी पहले डाइजेशन नॉर्मल किया जाता है, फिर उसको मेडिकेटेड घी खिलाया जाता है। सेम वमन के अनुसार पूरी विधि इसमें फॉलो की जाती है, ठीक है। फिर उसको बीच में गैप देके एक दो दिन का, फिर उसको बुला के उसको दवाई देते हैं सवेरे, जिसके कारण उसको दो घंटे के बाद में मोशन होना शुरू होता है। अब ये मोशन में आता क्या है, इस मोशन में पहले पतला पानी, पीला पानी, फिर इसमें हरे रंग का पानी, फिर बाद में कफ के थक्के, इस प्रकार से इस विधि में आते हैं, इसको विरेचन कहा जाता है। फिर आती है बस्ती। बस्ती को बाहर लोग एनिमा बोलते हैं, बट आयुर्वेद में जो बस्ती बताई गई है वो एनिमा नहीं है, नहीं है। आयुर्वेद में बस्ती या आधी चिकित्सा मानी गई है, जितनी भी शरीर में बीमारियां है उसकी आधी ट्रीटमेंट बस्ती है, ऐसे आयुर्वेद में वर्णन है। बस्ती में होता क्या है, जो भी दवाइयां गुदा मार्ग के द्वारा दी जाती है वो आंतों में आ जाती है, आंतों में म्यूकोजल एरिया है, तो म्यूकोजल एरिया में वो एब्सॉर्ब हो जाती है। तो इसको आपको, जैसे हम कोई भी चीज मुंह से लेते हैं तो वो पेट में चली जाती है, फिर डाइजेशन के बाद में वो इंटेस्टाइन में एब्सॉर्प्शन के लिए आती है, फिर हम उसको बाहर फेंक देते हैं। तो ये बड़ा लंबा साइकिल है ना, तो जो मेडिसिन हम गुदा मार्ग के द्वारा दी जाती है वो शरीर आंतों में जाके म्यूकोजल एरिया से एब्सॉर्ब होके डायरेक्टली आपके ब्लड फ्लो में आ जाती है। तो इसके कारण बस्ती जो है वो आधी चिकित्सा है और फास्ट ट्रीटमेंट के लिए प्रयोग की जाती है। बस्ती, ये नाम आप सभी के लिए कॉमन हो जाएगा, बट बीमारी के अनुसार इसके अंदर के जो ड्रग्स रहते हैं, द्रव्य रहते हैं, औषधि द्रव्य, उसको बदला जाता है, और ये जो द्रव्य दिए जाते हैं इनके काढ़े बनाए जाते हैं, मतलब पानी में उबाल के लगभग तीन गुना पानी कम करके, कभी चार गुना पानी कम करके, ऐसे ये कॉन्सेंट्रेटेड काढ़े बनाए जाते हैं और इसमें तेल की मात्रा रहती है। आयुर्वेद में जो भी इस प्रकार के बस्ती दिए जाते हैं उसमें तेल, शहद, नमक और कुछ आयुर्वेदिक मेडिसिन हमेशा रहती है, क्योंकि जब काढ़ा दिया जाता है तो अंदर हमारा जो इंटेस्टाइन है उसमें बैक्टीरियल फ्लोरा है, उसमें म्यूकस है, तो वो पूरा डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए हमारा, तो इसीलिए आयुर्वेद के हिसाब से उसमें ऑयल भी डाला जाता है जिसके कारण वो बैक्टीरियल फ्लोरा डिस्टर्ब
नहीं होता है, ठीक है। और फिर वो बस्ती लेने के बाद में आपको मल का एक वेग आ जाता है, मोशन आ जाती है, ये एक प्रकार की बस्ती है। ऐसे अलग अलग प्रकार के बस्ती आयुर्वेद में वर्णन है, अलग अलग बीमारियों के लिए बस्ती वर्णन है। फिर हम आते हैं रक्त मोक्षण पे। रक्त मोक्षण का मतलब रहता है रक्त मोक्षण, रक्त का मतलब है ब्लड, मोक्षण का मतलब है निकालना, बाहर फेंकना, ठीक है, ब्लड प्योरिफिकेशन। यस, और प्योरिफिकेशन नहीं बोल सकते हम, चाहते हैं ना कि हमारी आत्मा को मोक्ष मिल जाए, मतलब आत्मा शरीर से निकल जाए, वैसे ही रक्त मोक्षण मतलब रक्त शरीर के बाहर निकले कुछ क्वांटिटी, ठीक है। तो ये रक्त मोक्षण ये पंचकर्म का एक कर्म है। तो इसमें प्रकार इसके है कि वो ब्लड किस प्रकार से बाहर आप निकालोगे। एक प्रकार रहता है जिसको सीरावेद बोलते हैं, सिंपल जो नीडल रहती है उसमें एक पाइप अटैच होता है, तो वहां से ब्लड अपने आप फ्लो होके बाहर निकलता है, आप उसको सीरिंज से खींच के नहीं निकालते, इसको कहा जाता है सीरावेद। फिर दूसरी विधि आती है जिसको बोला जाता है आजकल लीच थेरेपी, इसको आयुर्वेद में बोला जाता है जलों का क्षय, मतलब ऐसा है, हाँ, जोक जोक। तो ये एक ऐसा प्राणी है जिसके सलाइवा में हिरुडीन होता है, ठीक है। तो वो जब धीरे धीरे सक करता है तो होता क्या है, जहां जहां पे ब्लॉकेजेस जमा है तो वहां वहां के ब्लॉकेजेस को वो रिमूव करता जाता है। हमारे शरीर में जितने भी ब्लॉकेजेस है, अभी तो रिसर्च ये भी हुई है कि जैसे हार्ट ब्लॉकेजेस है या सिर में कहां पे ब्लॉक हुआ है या सिंपल पैरों में वेरिकोज वेन के द्वारा जो बड़े बड़े ब्लॉक्स हो जाते हैं, मतलब शरीर में कहां पे भी ब्लॉकेजेस है, वो खोलने के लिए लीच थेरेपी का प्रयोग किया जाता है। क्या जहां जहां ब्लॉकेज है, जहां ब्लॉकेज है वही लीच लगानी है तभी होगा कि जहां मर्जी लगा दो लीच वहां से खींच लेगी ब्लॉक? आयुर्वेद में कैसा रहता है, लीच को जैसे हमें एरिया पता रहता है कि व्यक्ति को इस एरिया में प्रॉब्लम है, तो हम लीच को लगाते कैसे है, समझो अगर मुझे यहाँ पे लगानी है तो वो लीच को हम ऐसे पकड़ के ऐसे रखते हैं, तो लीच अपने आप अपना जगह डिसाइड करती है, आप उसका डिसाइड नहीं करते हो, आप वहां पे प्रिक करके चलो लीच नहीं लगाते हो, वो लीच अपने आप जहाँ पे लगनी है वहां पे वो लगती है। अच्छा, ऐसे रहता है। तो ये लीच लगाई जाती है और वो फिर वहां से ब्लड जो है उसका शोषण करती है, चूसना शुरू करती है, और फिर जब उसका चूसना कंप्लीट हो जाता है तो वो अपने आप गिर जाती है। फिर उसको हम कुछ विधि करके जलोका का भी वमन कराते हैं, उल्टी कराते हैं, जो उसने ब्लड पिया है उसका वोमिटिंग कराते हैं। किसको? पेशेंट को? नहीं, जलोका को, लीच को। अच्छा, ठीक। गंदा खून पिया हुआ है तो उसका वमन कराना जरूरी होता है, नहीं तो वो प्राणी मर जाता है। तो इसी के लिए ये हो गया सेकंड प्रकार। तीसरा प्रकार इसमें किया जाता है जिसको तब अलाबू कर्म कहा जाता था, अलाबू कर्म, और आज वो कपिंग के नाम से फेमस है। चाइनीज में उसको कपिंग बोलते हैं, यूनानी में उसको हिजामा बोलते हैं, और आयुर्वेद में उसको अलाबू कर्म बोलते हैं। विधि एक ही है बट नाम अलग अलग है शास्त्रों के अनुसार, ठीक है। तो इसमें क्या, पहले के जमाने में इसमें पेठा वगैरह होता था, कद्दू होता था, ये चीजों का प्रयोग किया जाता था, वो सूखे हुए रहते थे तो वो वैक्यूम क्रिएट करते थे और वहां का ब्लड जो रहता है वो सक कर लेते थे। अभी सब जगह पे हम लोग भी कप्स का ही यूज करते हैं, तो जहाँ जहाँ पे मसल्स में, जहाँ पे स्टिफनेस होती है मसल्स में, ऐसे अलग अलग बीमारियों, इवन हेयर लॉस में भी हम लोग उसका प्रयोग करते हैं, तो इसको अलाबू कर्म कहते हैं। तो इस प्रकार की विधियां जो है वो आयुर्वेद में रक्त मोक्षण के अंडर वर्णित है। फिर इसके बाद आता है नस्य। नस्य आपने ये नाम सुना हुआ है, जो हमने दिनचर्या में बताया था कि ये दिनचर्या का एक मुख्य अंग है नस्य। जब हम नाक में दवाई डालते हैं तो नासा ही शिरसो द्वारम, मतलब नाक जो है वो आपके सिर का एक द्वार है, जो दवाई यहाँ पे डालोगे वो सिर तक पहुंचेगी, इस पे काफी रिसर्च है, जो आपके ग्लैंड्स पे जो भी हार्मोन्स है आप पे उस पे वो काम करती है। तो इस विधि को कहा जाता है नस्य। नस्य के भी आयुर्वेद में अलग अलग प्रकार बताए गए हैं, जो धूम जल मतलब जो धुआं बनाते हैं उसको भी अगर आप नाक से खींचते हो तो वो भी एक नस्य की विधि कही गई है। कई मतलब कभी चूर्ण डाला जाता है, कभी तेल डाला जाता है, कभी घी डाला जाता है, कभी काढ़े डाले जाते हैं, तो ऐसे ऐसे अलग अलग प्रकार का नस्य जो है ये बताया हुआ। अभी आप पूछोगे ये करना किसने है, करना किसने, तो वमन की जो विधि बताई गई है आयुर्वेद ने कहा है कि ये स्वस्थ व्यक्ति के लिए भी है और ये बीमार व्यक्ति के लिए, क्योंकि आयुर्वेद का मेन सिद्धांत जो है वो स्वस्थ व्यक्ति के लिए
है खास करके कि वो स्वस्थ व्यक्ति हमेशा स्वस्थ रहे, और अगर बीमार हो तो फिर आगे ट्रीटमेंट। मतलब प्रिवेंशन ये आयुर्वेद का मेन अंडरलाइन चीज है। तो ये स्वस्थ व्यक्ति भी कर सकता है, तो स्वस्थ व्यक्ति कब करे? वमन ये जो किया जाता है ये बसंत ऋतु में किया जाता है। बसंत ऋतु में आपने देखते हैं सभी लोग कि जब विंटर सीजन खत्म होती है जनवरी के बाद, जब फरवरी मार्च खत्म हो जाती है, यस हाँ, जनवरी ठंडी जब खत्म होने लगती है धीरे धीरे, तो हमें सभी लोगों को थोड़ा थोड़ा स्नीजिंग कफिंग ये सब चीजें आने लगती है। तो शरीर में ठंडी के कारण शरीर का कफ भाव जो है वो तब बढ़ जाता है, तो बॉडी नेचुरली उसको बाहर निकालना चाहती है। तो इसीलिए तब ये वमन की विधि की जाती है स्वस्थ व्यक्ति में। बीमार वाला व्यक्ति भी उस टाइम पे करा सकता है, बट बाकी ये विधियां कभी भी बीमार व्यक्ति के लिए हम कभी भी कर लेते हैं, ठीक है। अभी बात आती है आगे विरेचन की। अभी ये वमन जो है, वमन तो वमन किसको कराया जाता है? वमन जो है जिसके शरीर में कफ की मात्रा काफी बढ़ गई है, जिसको स्किन डिसीजेस है अलग अलग प्रकार के, जिसको अस्थमा की तकलीफ है, मतलब आप सिंपल शब्दों में समझ सकते हैं जिनके शरीर में कफ भाव मांस भाव मेद भाव ये काफी बढ़े हुए हैं, उस कंडीशन में हम वमन करा लेते हैं। फिर आती है विरेचन वाली बात। विरेचन में और शरीर का जो पित्त वाली जो बीमारियां है, जिसके शरीर में आपका पित्त काफी मात्रा में बढ़ा हुआ है, उसके लिए फिर हम विरेचन विधि करते हैं। विरेचन बताया गया है शरद ऋतु में। यहाँ खास पर्टिकुलर अपने ऋतुओं के नाम इसीलिए लेती हूँ कि लोग अपने ऋतुओं के नाम जाने, 6 ऋतु पता हो लोगों को, मतलब समर विंटर और रेनी सीजन ऐसे सिर्फ नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो शरद ऋतु जो है जो लगभग अक्टूबर मास के आसपास रहती है, जो अभी है, ठीक है। तो ये शरद ऋतु में विरेचन करने के लिए कहा गया है, जो पित्त शरीर का जो है बना हुआ एक्स्ट्रा क्वांटिटी में बना हुआ वो वॉश आउट हो जाए। फिर रहता है अभी ये विरेचन भी, जिसके शरीर में पित्त की मात्रा ज्यादा है उसके लिए विरेचन है। फिर आगे की विधि आती है विरेचन के बाद हमें बस्ती। बस्ती का मतलब है शरीर में जिनके वात व्याधि बढ़ी हुई है, वात का प्रमाण काफी मात्रा में ज्यादा है, वात वाले डिसीजेस काफी है, ठीक है। जैसे गर्दन में जकड़न, हाथ पैरों में जकड़न, या संधिवात का पेशेंट है जिसको अर्थराइटिस के पेशेंट्स वगैरह कहे जाते हैं, इवन कुछ स्किन डिसीजेस में भी हम करते हैं, जिनको बच्चे नहीं हो रहे हैं, वंदित्व के पेशेंट्स है उनमें भी करते हैं। अलग अलग बीमारियों के हिसाब से अलग अलग बस्ती डिजाइन की जाती है। फिर आते हैं हम लोग, अभी ये बस्ती जो है वो की जाती है वर्षा ऋतु में। वर्षा ऋतु जो रहती है, बरसात जो रहती है, उसमें शरीर की वात की मात्रा बढ़ जाती है, तो इसलिए स्वस्थ व्यक्ति के लिए वर्षा ऋतु में की जाती है। बीमार के लिए भी की जाती है, बट बीमार के लिए हम बाकी के सीजन के हिसाब से कभी भी की जा सकती है। फिर आते हैं हम रक्तमोक्षण पे। रक्तमोक्षण में शरीर में जो रक्त, जो खराब खून है, उसको बाहर निकाला जाता है। अब ये रक्त के साथ निकलता कौन है? पित्त निकलता है। तो इसीलिए ये जो विधि है ये भी खास करके अक्टूबर मास शरद ऋतु में करी जाती है। हम बहुत सारे पेशेंट्स को ये बोल देते हैं, अगर आपको स्किन डिसीजेस है तो आप खास जाके रक्तमोक्षण करिए शरद ऋतु में, आपको उसके काफी अच्छे रिजल्ट्स मिल जाएंगे। तो हम उनको बोलते हैं ब्लड डोनेशन करो करके। अगर स्किन डिसीजेस ज्यादा होते हैं तो फिर ऐसे ही किसी आयुर्वेदिक पंचकर्मा में आप जाइए और वहां से ब्लड जो है वो निकलवाइए, और फिर वो जो आयुर्वेदिक डॉक्टर्स रहते हैं वो आपको बता भी देंगे कि आपके शरीर में कौन सा भाव बढ़ा हुआ है। रक्त को देख के रक्त की टेस्ट करी जाती है कि उसमें वात पित्त कफ क्या बढ़ा हुआ है। फिर आते हैं हम लोग नस्य पे। नस्य जो रहता है ये जो सिर के ऊपर की जो बीमारियां है, खास करके जिसको कंधे के ऊपर के जितनी भी बीमारियां हैं उसमें भी ये किया जाता है, और जहां जहां पे हार्मोन्स का इम्बेलेंस है वहां वहां पे नस्य किया जाता है। तो ये हो गए पंचकर्म के कर्म। बट इसके अलावा भी बहुत सारे पंचकर्म की विधियां है, जो आजकल लोग पंचकर्म मतलब सिर्फ शिरोधारा जानते हैं, जैसे शिव जी के ऊपर ऐसे पात्र रखा जाता है और वहां से गिरता रहता है चीज, है ना, पानी मतलब काढ़े रहते हैं, तेल रहते हैं, तो उसको कहा जाता है शिरोधारा। तो शिरोधारा ये जो की जाती है आयुर्वेद के हिसाब से, ये भी एक सिंपल शब्दों में अगर बोला जाए तो ये थेरापेटिक मेडिटेशन है। जिनकी संकल्पों की गति बहुत फास्ट है, उसको अगर हमें शांत स्थिति में लाना है तो, या उसके सबकॉन्शियस माइंड तक हमें कोई बात ले जानी है, उसको एकाग्र करना है,
उसके हार्मोन्स का जो इम्बैलेंस हुआ है वो अगर ठीक करना है तो उसके लिए शिरोधारा ये विधि की जाती है। फिर आते हैं पंचकर्मा में, आपने देखा होगा बहुत सारे चीज मतलब पिक्चर्स में कि जैसे घुटना है या छाती मतलब हार्ट की पोजीशन है उसके ऊपर ऐसे उड़द के आटे का कुछ बना हुआ है, अंदर तेल भरा हुआ है, तो आंख पे जो करते हैं उसको तर्पण कहा जाता है, तर्पण कहा जाता है। और ये जो तर्पण है ये खास करके आइस के रिजुनेशन के लिए किया जाता है। आजकल आपने देखा होगा कि डायबिटिक रेटिनोपैथी होती है जिसके कारण रेटिना में बहुत सारे प्रॉब्लम्स होती है, ग्लूकोमा होता है, तो इसके साथ साथ अगर आप आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट लेते हैं पंचकर्म की तो आपको काफी मात्रा में इसमें अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। आपको शायद जान के हैरियत होगी क्योंकि बहुत सारे लोगों को लगता है आयुर्वेद का मतलब है सिर्फ मेडिसिन, तो ये वाला बात नहीं है। आयुर्वेद का मतलब सर्जरी भी है, आयुर्वेद में शल्य शास्त्र भी है, आयुर्वेद में नेत्र रोग भी है, कर्ण रोग भी है, नासा रोग भी है, तो ये सब आयुर्वेद के ही ब्रांचेस है आयुर्वेद में। तो यहाँ पे जो भरा जाता है उसको तर्पण कहते हैं, आंखों के बाजू में जो उसमें घी भरा जाता है, तेल भरा जाता है, काढ़े रहती है, नॉर्मली उसमें घी भरते हैं हम लोग खास करके। तो ये अलग अलग जगह पे जब आप लगाते हो, अगर हृदय के जगह पे लगाई तो हृदय बस्ती जानी जाती है, नी के जगह पे जाते हो तब जानू बस्ती जानी जाती है, तो ऐसे ये अलग अलग एरियाज में लगाई जाती है वहां के सेल्स को रिजुनेट करने के लिए, जो वहां का वात जो बढ़ा हुआ है उसको कम करके मसल्स लिगामेंट्स नर्व्स की एनर्जी बढ़ाने के लिए ये चीजें की जाती है। इसी के साथ साथ इसमें स्नेहन और स्वेदन किया जाता है। स्नेहन का मतलब रहता है ऑयलिंग, जब बाह्य भाग में ऑयलिंग किया जाता है तो इसके भी आयुर्वेद में अलग अलग पद्धतियां हैं जिसको अभ्यंग कहा जाता है। जब सिर में तेल लगाया जाएगा तो शिरोभ्यंग कहेंगे, जब मुख में पूरे चेहरे पे तेल लगाया जाएगा तो मुखाभ्यंग कहेंगे, पैर पे लगा जाएगा तो पादाभ्यंग कहेंगे, तो इस प्रकार से ऑयलिंग की अलग अलग विधि रहती है। स्वेदन, स्वेदन का मतलब रहता है स्टीम, तो स्टीम की भी अलग अलग विधियां हैं। तो स्वेदन आजकल आपने एक स्वेदन तो खास करके देखा होगा जिसको पिंड स्वेद बोलते हैं, मतलब जिसमें पत्र वगैरह सब भर के ऐसे पोटली बनाई जाती है और उस पोटली से आपको सेका जाता है, या कभी चावल की उड़द की दाल की काढ़ों के साथ दूध के साथ ऐसे पोटली डिप करके वो बनाई जाती है, तो ये सब रिजुनेशन के लिए और वहां का जो स्वेलिंग जो शोथ बढ़ा हुआ है उसके लिए इस प्रकार से पंचकर्म किया जाता है। तो ये रहा कि ये पंचकर्म होता है। डॉक्टर साहब अब सवाल, मेरा यहाँ पे एक बात खास करके बोलना है कि पंचकर्म आप सुनेंगे कि हाँ बाबा ये पंचकर्म है, तो आपको ये पहले देखना है कि शास्त्रीय शुद्ध विधि से पंचकर्म होना चाहिए। कई जगह पे आजकल बता देते हैं कि 10 दिन में आपका वमन भी हो जाएगा, विरेचन भी हो जाएगा, बस्ती भी हो जाएगा, रक्त मोक्षण नश्य, ये पांचों आपके हो जाएंगे। क्या ये सही बात है? बिल्कुल गलत बात है। ये पांचों विधियां साथ में नहीं होती, पहली बात। इसका भी रेफरेंस हम आपको ग्रंथों में शो कर देंगे। एक वमन की विधि अगर प्रॉपर करनी है तो उसमें कम से 15 दिन चले जाते हैं, 15 डेज चले जाते हैं, फिर उसमें बीच में गैप रखना पड़ता है वमन के और विरेचन के बीच में। अगर आपको तुरंत विरेचन के लिए पेशेंट लेना है तो भी आपको लगभग 10 दिन का गैप वहां पे रखना पड़ता है। तो इसीलिए अगर कोई आपको ये बता रहा है कि हम आपकी सभी विधियां 10 दिन में कर लेंगे तो ये ठगी है एक प्रकार की, तो अपने को ठगो मत। अब सवाल ये उठता है कि आपने बात की दो चीजों जो मेरे दिमाग में आ रहे हैं और दोनों मुझे, अगर दूसरा मैं भूल ना जाऊं इसीलिए दोनों इकट्ठे पूछ लीजिए। एक तो आपने तेलों की बात की है, तो ये तेल कुछ खास मेडिकेटेड तेल होते हैं या फिर सिंपल तेल होते हैं, नंबर एक। नंबर दो, जो ब्लड आपने बोला कि लीच थेरेपी से ब्लड जो है वो गंदा खून जो है वो बाहर निकला, तो कैसे पता चलता है कि यहाँ गंदा खून है? दोनों चीजें अलग। अभी आते हैं, जो तेल हम यूज करते हैं वो मेडिसिन वाले रहते हैं, दवाइयों से सिद्ध तेल रहते हैं, जो हमें बनाने के लिए एक तेल बनाने के लिए 5 डेज लगते हैं, कम से कम 5 डेज लगते हैं प्रॉपर विधि से अगर बनाते हैं। और जो भी तेल बनाया जाता है पहले उसको क्लीनिंग किया जाता है, आयुर्वेद में उसको मूर्छना बोलते हैं। कोई भी तेल हो, घी हो, तो पहले उसको मूर्छित किया जाता है और बाद में उसका मेडिकेटेड ऑयल बनाया जाता है। बेहोश कर दिया जाता है। हाँ जी, तेल को बेहोश कर दिया जाता है। मूर्छित का हाँ बोल दीजिए। उसका रीजन ये है, तेल में एक गंध रहती है,
तेल में गंध रहती है और वो गंध और वो जो आयुर्वेद के हिसाब से आम भाग है तो वो उसका शरीर पे अलग इफेक्ट ना बने, तो इसीलिए तब तेलों को शुद्ध किया जाता था और फिर वैसे वाले तेलों से दवाइयां बनाई जाती थी। ये हो गया आपका पहला सवाल। दूसरा सवाल है कि लीच को कहाँ से पता चलता है। ठीक है, हर एक व्यक्ति को प्राणी को अपना दिमाग दिया है, ठीक है, तो उसके हिसाब से वो जो जलों का जो रहती है, अभी तक हमने यही देखा है, ग्रंथों में यही पढ़ा है, विधि यही है कि आपको अगर पता है वैद्य को अपना दिमाग है, लीच को अपना दिमाग है, वनस्पतियों को भी अपना दिमाग है, आयुर्वेदिक औषधियां है उनको भी अपना दिमाग होता है। हमें भले लगता है कि हमने ये दवाई इसके लिए दी है बट वो अपने दिमाग से ही काम करेगी, वो जहाँ पे जाना है वहां पे ही काम करेगी। अगर मुझे पता है कि व्यक्ति के इस हाथ में प्रॉब्लम है, बराबर है, मुझे पता है बाकी शरीर में नहीं है, तो मैं तो लीच यहाँ पे ही लेके जाऊंगी ना, फर्स्ट पॉइंट। अगर मुझे देख रहा है कि यहाँ पे शोथ ज्यादा है तो डॉक्टर यहाँ पे ही पकड़ेगा, बट इधर लगाएगा, इधर लगेगा या इधर लगेगा वो हमें नहीं पता होता है। वो जलों का बराबर वहां से ही वो टच हो जाती है और वहां पे आचूषण क्रिया बोलते हैं जिसको सकिंग कहते हैं, वो सब करना चालू कर देती है। आयुर्वेद के हिसाब से जब सीरा वेद द्वारा ब्लड निकाला जाता है उसका हम परीक्षण करते हैं, तो उस परीक्षण में हमें पता चल जाता है, ये एलोपैथी वाला कोई टेस्ट वाला परीक्षण नहीं रहता है, इसमें हम वात पित्त कफ देखते हैं, खून कैसा है, खून का गाढ़ापन कैसा है, खून का कलर कैसा है, वो डार्क ब्लैकिश है क्या, या वो बहुत जल्दी घना तो नहीं हो रहा है, मतलब बहुत जल्दी गाढ़ा हो जा रहा है, निकल रहा है और तुरंत गाढ़ा हो रहा है, तो उसमें कफ भाव बहुत ज्यादा है, तो इस प्रकार से हमारा एक कैलकुलेशन रहता है कि इसमें क्या बढ़ा हुआ है, वो चीज हमें पता चलती है। ठीक है, तो ये मतलब जो तेल है वो अलग अलग बीमारियों में अलग अलग तेल ही यूज होते हैं कि एक ही तेल सब पे लगता है? नहीं, अलग अलग दवाइयों, अलग अलग व्याधियों में अलग अलग तेल यूज होते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों को लगता है कि आयुर्वेद का एक ही दवाई जो रहेगा ना वो सब जगह पे काम करता है। आयुर्वेदिक मेडिसिन भी टारगेट स्पेसिफिक काम करती है और ये ग्रंथों में एक एक मेडिसिन की इसमें वर्णित है कि इसका टारगेट कहाँ पे जाता है। कुछ दवाइयां जो रहती है वो खास करके सिर के इधर ही वर्क करती है, कुछ दवाइयां ऐसी रहती है कि जो नाभि के नीचे के पोर्शन में ज्यादा काम कर लेती है, तो ऐसे आयुर्वेद में वर्णन किया हुआ है कि वो टारगेट स्पेसिफिक होती है, कि ऐसा नहीं है कि कोई भी पत्ते ले लो और फिर आपके शरीर में वो वैसे ही काम करेंगे, ऐसे वाला भाव बिल्कुल भी नहीं है। कई लोग ये भी पूछते हैं कि क्या आयुर्वेदिक दवाइयों के साइड इफेक्ट होते हैं क्या, ये पूछते हैं। आयुर्वेदिक दवाइयों के बहुत बड़े साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, बट एक सिंपल बात है, आपकी समझो पित्त प्रकृति है, आप बहुत गर्म मिजाज के व्यक्ति हैं, आपने काली मिर्ची अगर ज्यादा खा ली तो क्या होगा, और ज्यादा पित्त बढ़ेगा, यस, और गर्मी बढ़ेगी, तो यही वो साइड इफेक्ट है। तो इसीलिए जो भी आयुर्वेदिक वैद्य डॉक्टर जो होते हैं, तो आपकी प्रकृति देख के उसके अकॉर्डिंगली आपको डिसाइड करते हैं कि आपको काली मिर्ची देनी है या नहीं देनी है। यानी जिनके अंदर कफ की मात्रा ज्यादा है वो काली मिर्ची खाएगा तो उसके अंदर से कफ की मात्रा जो है वो कम हो जाएगी। ये सिंपल, आपको एक सिंपल लॉजिक हमेशा पकड़ के रखना है जो मुझे हमेशा अच्छा लगता है। शरीर 5 महाभूतों का बना हुआ है, अगर आपके शरीर में अग्नि भाव ज्यादा है, आपको कम करना है, तो कहाँ से कम करोगे, पानी से कम करोगे, मतलब आग लगी हुई है बुझाओगे किससे, पृथ्वी भाव से बुझाओगे, मतलब मिट्टी से बुझा दोगे या पानी से भी उसको बुझाओगे, वायु भी काम करेगी बुझाने के लिए बट इतना नहीं काम करती है, नॉर्मली हवा जब दी जाती है तो अग्नि बढ़ती ही है, उसको एक फोर्स विधि में दिखाया जाता है। तो इस प्रकार से ये एक सिंपल कंसेप्ट है। अच्छा, अब ये सवाल ये है कि जो पंचकर्मा है क्या सभी रोगों के ऊपर सटीक काम करता है या फिर कुछ रोगों को फौरी तौर पे तो राहत दे देता है लेकिन अगर कहें कि पूरा तो पूरा वो नहीं? एक बात, पंचकर्म ये जो है ये एक शरीर शुद्धि की प्रक्रिया है, इसको आप बॉडी क्लींजिंग समझ सकते हैं, बट मुझे एक बात बताइए, हमारा घर होता है, ठीक है, हम उसको हर रोज झाड़ू पोछा करते हैं, ठीक है, लेकिन दिवाली के समय में एक्स्ट्रा झाड़ू पोछा करते हैं तभी भी इतना सारा कचरा निकल आता है। तो आपका कहना क्या है, वो एवरीडे कर रहा था फिर भी बॉडी में कचरा था उसके, बराबर है। तो पंचकर्मा की विधिया क्या करती है, पूरे शरीर को एक्स्ट्रा क्वांटिटी में जो दिवाली वाला झाड़ू पोछा है वो एक साथ करा देती है। अभी आप मुझे कहेंगे
कि ये कराने के बाद में वापिस कभी कोई तकलीफ नहीं होगी। तो इसका जवाब ये है, जैसे ही घर में धूल मिट्टी जमा होती है, वैसे ही शरीर में आपके दोष जमा होते हैं। हम जो भी खाते हैं उसका वात पित्त कफ बनता रहता है। ये आजीवन मरने तक की प्रक्रिया है जो चलती रहती है। तो बाद में आपको क्या खाना है, क्या पीना है, इन चीजों का ध्यान रखना पड़ता है। लेकिन सवाल यहाँ ये उठता है ना कि बोला तो ये जाता है कि पंचकर्मा से फला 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 रोग जो है वो ठीक होते हैं। तो रोग ठीक होते हैं तो ठीक। तो मुझे एक बात बताइए, वो एक प्रोसीजर है, बराबर है। अगर आप पकड़ के चलो स्किन डिसीज का व्यक्ति है, ठीक है, आयुर्वेद में ऐसे पंचकर्म ऐसे व्यक्ति को स्किन डिसीज को बताया गया है कि हर महीने में उसको विरेचन कराना चाहिए, उसको बीच बीच में वमन कराना चाहिए, रक्तमोक्षण कराना चाहिए। क्योंकि आपको देखते समय तो एक शरीर का हिस्सा दिख रहा है कि ये पूरा शरीर है, लेकिन जब भी आप उसको क्लीनिंग करने जाते हो, छोटी बीमारी रहेगी तो एक क्लीनिंग में व्यक्ति इनफ हो जाएगा। बट कभी कभी ऐसा भी है कि उसमें एक्स्ट्रा क्लीनिंग्स देने की जरूरत पड़ती है। तो पंचकर्म से आपको फायदा ये हो जाता है, अगर बॉडी आपकी साफ हो गई तो उसके बाद जो भी आप बॉडी में दोगे वो अच्छी तरीके से अब्सॉर्ब हो जाएगा ना, बराबर है। आप सिंपल शब्दों में इसको ये समझ सकते हो, दवाई वाला जो मार्ग है वो भी उतना ही इफेक्ट देता है जितना पंचकर्म देता है। लेकिन जब पंचकर्म और दवाइयां एक साथ चलती है तो हम थोड़ा लिफ्ट का काम कर लेते हैं। जैसे मतलब अगर आपको किसी बिल्डिंग में जाना है चौथे माले पे, तो हम सीढ़ियों से चढ़ते जाएंगे तो थोड़ा टाइम लगेगा, लिफ्ट से जाएंगे तो थोड़ा जल्दी पहुंच जाएंगे। तो पंचकर्म की ये विधि है आपको उस जगह पे थोड़ा जल्दी पहुंचा देती है, और दूसरा फास्टली पहुंचा। जल्दी का मतलब है यहाँ पे फटाफट सब सफाई कर देगी, फिर जो दवाई दोगे तो वो और जल्दी काम करने लगेगी। बट अगर आप मुझे ये पूछोगे कि सिर्फ पंचकर्म एक ही विधि ऐसी है जो हमें ठीक कर सकती है, तो मेरा जवाब रहेगा नहीं। क्योंकि हम बहुत सारी जगहों पे पंचकर्म नहीं करते हैं, सिर्फ आयुर्वेदिक मेडिसिन से ही पेशेंट्स ठीक होते हैं। पंचकर्मा के बारे में जो भ्रांतियां फैलाई जा रही हैं उसके बारे में क्या कहेंगे, और कौन कौन सी भ्रांतियां जो है वो उनको आप चाहेंगे कि वो क्लियर हो? पंचकर्मा के लिए मेन भ्रांति जो ये है कि कई लोग कहते हैं 8 दिन में पूरा पंचकर्मा हम कर लेते हैं, तो ये पंचकर्मा जो है वो शास्त्रीय शुद्ध नहीं है, फर्स्ट पॉइंट। सेकेंड पॉइंट, आप हमारे पास कभी भी आइए हम आपका पंचकर्मा करा देंगे, नहीं होता है। जब तक उस व्यक्ति का डाइजेशन इम्प्रूव नहीं होता है तब तक कोई भी पंचकर्म की विधि नहीं की जाती है। आप सिंपल शब्दों में सोचिए, अगर आपका डाइजेशन अच्छा है ही नहीं है और मैं आपका पंचकर्म करा रही हूँ, तो उसके रिजल्ट कहाँ से आने हैं? पहले अग्नि का वर्धन करना पड़ता है, अग्नि बढ़ानी पड़ती है, और फिर पंचकर्म हमेशा किया जाता है। तो जो व्यक्ति आपको ये बोलता है आप आ जाओ ना, आप कभी भी आ जाओ, हम आपका पंचकर्म करा देंगे। और वो ऋतु भी चाहिए, वो ऋतु भी चाहिए कि जब उस पर पंचकर्मा हो। ऋतु के लिए जो स्वस्थ व्यक्ति है उसके लिए ऋतु चाहिए, पर जो बीमार व्यक्ति है उसका कभी भी पंचकर्म किया जा सकता है। उसके शरीर के अंदर कौन सा भाव बढ़ा हुआ है, कफ बढ़ा हुआ है तो वमन उसका हम लोग ठंडी में भी कर लेंगे। बट वहां पे हम देखते हैं कि नेसेसिटी क्या है और नेसेसिटी के अकॉर्डिंगली वो किया जाता है। तो मतलब आप भी जो है तो आप भी जो है मतलब खून किसी का ब्लड देख के आप बता सकते हैं कि इस व्यक्ति के शरीर में कौन सा भाव जो है वो बढ़ा हुआ है, उसको कौन सा ट्रीटमेंट देना। ये तो कोई भी आयुर्वेदिक का जो आयुर्वेद जिसने सीखा हुआ है, ठीक है, आयुर्वेद जिसने सीखा हुआ है, पढ़ाई करी हुई है, एक्सपीरियंस्ड है, वो ये चीजें आपको बता देगा। हाँ, बट जो लोग एलोपैथी प्रैक्टिस कर रहे हैं उनका मुझे पता नहीं है, पर जो आयुर्वेदिक प्रैक्टिस कर रहे हैं वो व्यक्ति कोई भी आयुर्वेदिक डॉक्टर है वो आपको बता देगा। बहुत बहुत धन्यवाद, मुझे लगता है कि आज आपने और एक बात आपकी भ्रांति और एक बता देती हूँ जो मुझे अभी याद आ गई है, ठीक है। पंचकर्म ये जो है ये आयुर्वेद का एक पार्ट है, ये एलोपैथी में पंचकर्म वर्णित नहीं है, हाँ होम्योपैथी में वर्णित नहीं है, तो पंचकर्म ये एक आयुर्वेद का पार्ट है, ये आप ध्यान। बहुत बहुत धन्यवाद, मुझे लगता है कि आपके द्वारा दी गई जानकारी बहुत सारे लोगों की भ्रांतियां जो वो दूर करने वाली है। बहुत सारे लोग जो हैं वो किडनी के पेशेंट जो हैं वो, बहुत सारे लोग जो लीवर के पेशेंट, बहुत सारे लोग जो कैंसर के पेशेंट वो अपना इलाज करवा रहे हैं पंचकर्मा के लिए।
फौरी तौर पर तो उनको राहत मिलती है, लेकिन फिर वही जो है वो बॉडी के अंदर वही सिम्टम दिखाने शुरू होते हैं, फिर वही समस्याएं जो है वो घेर लेते हैं। ऐसे व्यक्ति को क्या करना है, क्या कैसे करना है, ऋतुओं को कैसे ध्यान रखना है, डाइजेशन सिस्टम को कैसे ध्यान रखना है, ये सारी चीज़ों का ध्यान रखने के बाद आयुर्वेद के ग्रंथों के अनुसार पंचकर्मा कैसे करना है, अगर उसको ये पता चल जाएगा कि कितने दिन में क्या क्या होना चाहिए और कैसे हो रहा है, अगर वो क्लियर करके इसको चलेगा तो पंचकर्मा का पूर्ण लाभ भी ले सकेगा। और जो लोग उनको ये भ्रांति में रख के कह रहे हैं कि ऐसे इतने दिन में कर देंगे, वो उससे भी बच पाएगा। उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो भी आपको पसंद आई होगी, और अगर पसंद आई है तो इसे भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, क्योंकि पंचकर्मा के नाम पर आज बहुत बड़ा व्यापार चल रहा है, पंचकर्मा के नाम पर बहुत सारे रोगियों का इलाज किया जा रहा है, हो भी रहा है, बहुत सारे रोगी ठीक भी हो रहे हैं। ऐसा नहीं है कि पंचकर्मा जो है वो उसके नाम पे जो किया जा रहा है वो बिल्कुल गलत है, बहुत सारे रोगी जो हैं वो ठीक भी हो रहे हैं और एक बाकमाल थेरेपी है। लेकिन बहुत सारे रोगियों को इस भ्रांति के बारे में पता ही नहीं है कि ये चीज़ ऐसे हो रही है, इसको ऐसे करना चाहिए जैसे डॉक्टर सचला ने बताया। और अगर वो भ्रांति दूर करके अपना सही तरीके से पंचकर्मा करवाता है और ठीक हो जाता है, तो हम समझेंगे कि इस वीडियो को बनाने का मकसद कामयाब रहा। जाते जाते एक डिस्क्लेमर दे दें कि ये वीडियो जो है, ये प्रोग्राम जो है वो सिर्फ और सिर्फ जानकारी के लिए, मेडिकल एडवाइस के लिए नहीं है। अगर जानकारी हासिल करके किसी को फ़ायदा होता है तभी हम इस प्रोग्राम की कामयाबी माने जाएंगे। हमारे चैनल न्यूज़ एशिया पंजाबी, हमारे चैनल न्यूज़ एशिया हिंदी आवाज़ें पंजाब और फेसबुक पेज न्यूज़ एशिया पंजाबी को लाइक सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलिएगा। अगली बार फिर हाजिर होंगे एक नए मुद्दे, एक नए मेहमान के साथ। तब तक मुझे दो इजाज़त। धन्यवाद।